Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. How are you, everyone? And I am recording this lecture for the discussion of the non-homogeneous part of the equation from difference first order difference equation. We have discussed in class the complementary solution, but we haven't discussed the particular solution in detail in a class. That part is not that difficult. So I thought of making videos so that we can save some time from class. In today's lecture, I will complete with the normal form games as well as the normal form. I will complete with the GT function with four functional form: the constant function, the polynomial, the exponential, and the trigonometric function. And I'll let you know how to solve that equation and what is meant by the particular solution when we have a specific functional form. Instead of doing with the theorem, I would like to go with the numerical and we'll learn from this numerical that how to deal with that. So we will have four type of GT functions and their particular solution and their graphical representation. And in addition to that, in the next video, I'll go with the methodology of solving with second order difference equation as well. And I'll do the models in the class. The model from the first order difference equation is Cobweb model, and the model from the second order difference equation is Samuelson accelerator multiplier model. So today's class will be about the Cobweb model, and the next class will be about the multiplier accelerator model. In the class, I'll do it in a class, and in video, I'll go with the methodology. So let's say I have a function, and that function is equation. First of all, I will let you know कि कैसे नजर आता है. C naught y t plus c 1 y t minus 1 is equals to g t, right? And g t is four types. Constant function mu. This is first form. Second type g t could be as alpha plus beta t or a plus b t. Third form dt could be c d power t. Is an exponential function. And fourth is dt could be alpha cos of theta t plus beta sine of theta t. Now if I solve this, I need to find out what is mu, correct? If I solve this, I need to know what is alpha and what is beta. And if I want to solve this, then I would have to have what is C coefficient. And if I want to solve this, I need to know what is alpha and what is beta, right? So instead of going with this general form, I would like to go with a numerical to make you learn that how to solve that question. So let's start with the first function. The first function, let's say we have the function, I'm taking it from your book, Gondolfo. The function is 2y t plus 1 plus 3y t plus 2 equals to plus 2 equals to 0. The plus 2 you have. So if we have this equation, suppose, then what? We can have it in a standard form, because you know the standard form. Standard form is c naught y t plus c 1 y t minus 1 is equals to 0, right? So if we want to solve for complement, there are two solutions now. If we have like yt general is equals to yt complementary plus yt particular, and we will be discussing this particular solution. If it is a particular solution, we do not need to change any equation except for the solution of particular solution. For the particular solution, we will take this equation yt plus 1 plus 3 yt plus 2
plus 2 equals to 0, and then what we'll do, y t plus 1 plus 3 y t plus 2 is equals to minus 2, because this side, right side, has to have some function, and this side containing the values with t y t. So look at this, that the subscript k, the subscript is t plus 1 and t plus 2. So if we just take like t plus 2 minus t plus 1, so you can see k time difference 1 aega. So this is first order difference equation. I will not discuss the particular complementary solution, we have discussed it in the class. Instead I will write just the complementary solution. The complementary solution of this equation is going to be a times arbitrariness has to be there. Okay, we can't definitize solution until we are given some information. ये हमने जब कैलकुलेट करना है तो वी विल गेट इट एंड यू नो हाउ टू डू इट राइट. ये एक तरफ लिख ले कि हमने इसको यूज करना है बाद में, राइट, नॉट फॉर द पर्टिकुलर सॉल्यूशन बट फॉर द कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन. सो दिस इज कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन इज डन एंड नाउ वी हैव टू प्रोसीड विद दिस इक्वेशन टू फाइंड आउट द पर्टिकुलर सॉल्यूशन. नाउ यू कैन सी कि दिस साइड इज नथिंग बट अ कॉन्स्टेंट फंक्शन, इट्स अ कॉन्स्टेंट, राइट. सो दिस इज जी टी इज अ कॉन्स्टेंट फंक्शन, ये वो वाला है कॉन्स्टेंट फंक्शन. इफ वेन एवर वी हैव जी टी इज अ कॉन्स्टेंट फंक्शन, वी ट्राई y t as a constant. So it's minus 2, so let's say एक mu है जो कि इसका solution है. If mu is the solution, then in this case, what we'll have, if mu is the solution, so we have like, if y t is equals to mu, so y t plus 1 will be mu, and y t plus 2 will also be mu. Why I'm taking yt plus 1 plus and yt plus 2, because my original equation contains these variables. My original equation is y 2 times yt plus 1 plus 3 times yt plus 2 is equals to minus 2, right? So since that equation contains t plus 1 and t plus 2, so I would have to have the values of t plus 1 and t plus 2. And since it's a constant function, so no matter whatever time is, it will remain constant. So let's insert these values, plug in these values into equation. So we'll have 2 times mu plus 3 times mu is equals to minus 2, and that solves it. 5 mu is equals to minus 2, and mu is equals to minus 2 by 5. So that's my solution. Y t complementary in a particular is mu, which is equals to minus 2 by 5. And now I'm writing the complete solution. Y t general is equals to y t complementary plus y t particular. So the complementary solution we have already mentioned above is a times minus 1.5 की power t, and y t p की value जो आ रही है हमारे पास, that is minus, so I'll have to put here minus 2 by 5. So that's my solution, general solution. But this solution is not definitized. I need to have this value. For that, I may have some information. So the question has information that t star and y star, these are the one coordinate which is given. The information is there, 0 and minus 1. So let's use this information to get to know about a. So we will put t, wherever we find t, we'll put it 0. And for that corresponding t 0, the y key value is minus 1. So what is it? It is y at 0 is equals to a minus 1.5 t is 0, y at 0, yani whenever we have time, what is y at 0 and a minus 1.5 power 0 minus 2 by 5. Now what is y when time is 0? It is equals to minus 1. So now insert here minus 1, a, and you know that anything raised to power 0 is 1, minus 2 by 5, right? So what we'll have, so a ki value humare paas nazar aa rahi hai, minus 1 plus 2 by 5, and that value is minus 3 by 5. So finally we have got the complete solution, and let's plug in the values back and try to see what kind of solution you actually have got. So we have like minus 3 by 5 or minus 1.5 power t minus 2 by 5, right? So if we have the solution, so let's see ke isko graphically kaise portray karna hai.
लेट्स यूज दिस. फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जो बी की वैल्यू माइनस बी की वैल्यू है वो है माइनस 1.5, राइट. एंड यू नो द टाइम पाथ डिपेंडेंट अपॉन द वैल्यू ऑफ माइनस बी विच इज माइनस 1.5. सिंस माइनस बी इज नेगेटिव दिस इम्प्लाइज ऑसिलेशन विल बी देयर, राइट. एंड सिंस माइनस 5 की वैल्यू इज आउट ऑफ इज लेस देन माइनस 1 सो इट इज डाइवर्जेंट. ओके, इफ यू रिमेम्बर द टाइम लाइन, सॉरी द माइनस बी लाइन, माइनस बी लाइन में ये 0 है, ये 1 है और ये माइनस 1 है. सो एज फार एज यू आर विद इन दिस इंटरवल, ओपन इंटरवल का मतलब है कि ये एक्सट्रीम वैल्यूज आर नॉट इंक्लूडेड, सो दिस इज कन्वर्जेंस, ठीक है. एंड आउटसाइड इज द डाइवर्जेंस. सो एज पर दिस वैल्यू द ऑसिलेशन इज देयर बिकॉज माइनस 1 इज नेगेटिव एंड सिंस द वैल्यू इज गोइंग आउट ऑफ माइनस 1 सो डाइवर्जेंस इज देयर. सो जो टाइम पाथ है, टाइम पाथ ऑफ वाई, टाइम पाथ ऑफ वाई का मतलब क्या है, हाउ वाई इज चेंजिंग ओवर टाइम. सो द टाइम पाथ ऑफ वाई टी इज ऑसिलेटरी डाइवर्जेंट. ओके, इज इट क्लियर टू यू? सो टाइम पाथ इज ऑसिलेटरी डाइवर्जेंट. एंड अगर हम इसकी ग्राफिंग करेंगे तो कैसे करेंगे, ए लेट्स से आई नीड शेप the line, yeah. So this is the line and then this is the line, yeah. यहाँ पे टी है और यहाँ पे वाई टी है, ठीक है जी. अब आप देखो कि ग्राफ कैसा बनेगा. सो जो इक्विलिब्रियम है वो है नेगेटिव 2/2, तो 2/5 तो वो लेस देन 1 होगा. सो लेट्स से अगर मैं इसको एक्सटेंड करूंगी, मुझे नीचे बनाना पड़ेगा ना, यहाँ पे बनाना पड़ेगा, यह होगा. सो अगर ये सपोज करो माइनस 2/5 है, राइट, तो ये आपका पर्टिकुलर सोल्यूशन है. पर्टिकुलर सोल्यूशन इज अ कॉन्स्टेंट नंबर, सो जस्ट अ हॉरिजॉन्टल लाइन. क्या होगा, एक हॉरिजॉन्टल लाइन होगी जस्ट लाइक दिस. ओके, और ये क्या है, ये है वाई टी पी इज इक्वल टू माइनस 5/2. और जो आपका कॉम्प्लीमेंट्री सोल्यूशन है वो ये बताता है कि इस हॉरिजॉन्टल लाइन के अराउंड किस तरीके से इक्विलिब्रियम मूव करेगा. सो सिंस द सिस्टम इज ऑसिलेटरी डाइवर्जेंट, so basically it will start from some time. So from where it will start, that depends on what where the yt value is when the time is zero. So time zero जो है उसके ऊपर हमारे पास क्या value दी हुई थी, हमने ऊपर लिखी हुई थी, तो वो हमारे पास value थी 0 and -1. वो हमारे पास value क्या थी, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, t और yt की value जो हमें दी हुई थी वो दी हुई थी 0 and -1, ठीक है, ये आप याद रखो. तो अब इसका मतलब है जब time zero है तो y की value है -1. टाइम कहाँ जीरो है, वो यहाँ पर जीरो है. माइनस वन का मतलब क्या हुआ कि ये माइनस 2/5 है, तो ये लेस देन 1 है, तो माइनस 1 वुड बी नीचे कहीं पे. तो इसका मतलब है ये वो स्टार्टिंग पॉइंट है जहां से टाइम जीरो पे वाई की वैल्यू स्टार्ट होती है, और स्टार्ट होने के बाद वो ऑसिलेटरी है और डाइवर्जेंट है. ऑसिलेशन का मतलब है इट विल गो अप एंड डाउन टू इक्विलिब्रियम एंड अल्टीमेटली इट विल डाइवर्ज. तो देखो ये इस तरह से मूवमेंट होगी, जैसे ये टाइम पीरियड 1 है, ये टाइम पीरियड 2 है, ये टाइम पीरियड 3 है, 1, 2, 3. तो टाइम पीरियड 1 में इससे ज्यादा ऊपर हो जाएगी, फिर उसके बाद और बड़ी हो जाएगी, फिर उसके बाद और बड़ी हो जाएगी, एंड दिस इज द वे दिस टाइम पाथ विल बी डिफाइंड. आई एम सॉरी फॉर माई बैड ग्राफ, बट आई होप दैट यू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट. सो दैट इज ऑल फ्रॉम द जी टी इज ए कॉन्स्टेंट फंक्शन. के अगर इफ जी टी इज ए कॉन्स्टेंट फंक्शन, तो आपने इसको एस्टिमेट कैसे करना है, आपने इसकी कॉम्प्लीमेंट्री और पर्टिकुलर सोल्यूशन कैसे वर्कआउट करने हैं, फिर आपने इन्फॉर्मेशन को यूज करके ए को कैसे निकालना है, फिर आपने उसको ग्राफिकली कैसे पोर्ट्रेट करना है. सो वी आर डन विद जी टी एज अ कॉन्स्टेंट फंक्शन. नाउ आई विल बी मूविंग विद जी टी इज अ पॉलीनोमियल. टू सेव टाइम आई हैव रिटन डाउन द इक्वेशंस. सो लेट्स से वी हैव इक्वेशन, सेकंड ऑर्डर डिफरेंस इक्वेशन, एंड इक्वेशन हैज इज डिफाइंड लाइक दिस. This one, yt plus 1 minus 1/2 yt is equals to t plus 3, where this is the initial condition which is given. So, gt is ke andar polynomial hai, aur solution jo hoga, general solution will consist of complementary plus particular. So, complementary part jo hai, wo hum class mein discuss kar chuke hain. Hum kya karte hain, yt jo hai, ye hamara solution hota hai. Yt is equals to a into minus b power t is a trial solution. तो इसमें हमने इक्वेशन में क्या करना है, होमोजीनियस पार्ट अलग करना है, जिसका मतलब है कि हमने राइट साइड को जीरो कर देना है.
Once we do it, so what do we have? We have this, and now we will convert into the standard form. Standard form क्या होती है कि यहाँ पे बीच में plus sign होता है. तो I will to in order to keep the plus sign here, I will take this minus with this minus 1/2. So this is now the standard form, and whenever standard form is there, this particular value is called b, right? This particular value is nothing but b, and the solution has minus b. तो आप किस तरह लिखोगे कि yt is equals to a into minus जो solution का part है और एक्चुअल बी की वैल्यू क्या है माइनस 1/2 वो इसमें इंसर्ट करोगे और पावर टी. ठीक है, ये तरीका होता है कि आपने ये सोल्यूशन है राइट, इसमें जो बी की वैल्यू होती है ना वो ये कोफिशियंट होता है. यहाँ पे मेक श्योर दैट दिस इज प्लस, यहाँ पे प्लस होता है तो ये जो कोफिशियंट बनता है ना वाई टी का या जो भी है वो बी की वैल्यू होती है, और वो बी की वैल्यू आपने इंसर्ट करनी है. लेकिन ये जो माइनस साइन है ये अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला पड़ा होता है, तो आपने माइनस साइन को कीप, यू हैव टू कीप द माइनस साइन एंड यू हैव टू प्लग इन द बी वैल्यू विच इज माइनस 1/2, दैट मेक्स इट पॉजिटिव. वही मैंने क्लास में भी डिस्कस किया था कि अगर बीच में माइनस होगा तो सोल्यूशन में प्लस आ जाएगा और वो सारा कुछ, लेकिन इसकी बेस ये. अब आपका जो ए की वैल्यू है, बी की वैल्यू है, वो एक तो पॉजिटिव है तो मोनोटोनिक होगा, और दूसरी बात है कि लेस देन वन है तो कन्वर्जेंस होगी. तो जो हमारा टाइम पाथ आएगा वो मोनोटोनिक कन्वर्जेंट होगा. ये तो हो गया सारा का सारा कॉम्प्लीमेंट्री सोल्यूशन. अब हमने देखना है क्या चीज, पर्टिकुलर सोल्यूशन. तो पर्टिकुलर सोल्यूशन के लिए आई विल राइट पर्टिकुलर सोल्यूशन, पर्टिकुलर सोल्यूशन. So I will write the equation one more time, which is yt plus 1 minus 1/2 yt is equals to t plus 3. This is a polynomial, right? So हमारा जो trial solution होगा, try solution के ytp जो हमारा particular solution है वो है जी, let's say alpha, या इसको ऐसे कर लो 3 plus t कर लो, सही है. तो ये alpha यानी constant plus beta t. Like we will try the same kind of polynomial and we will try to figure out the coefficient alpha and beta. ठीक है, ये polynomial है 3 plus t, तो हमने इसको लिख लिया alpha plus beta t. And what we'll do, we will try to figure out कि ये alpha और beta की values का है. अगर हमें alpha beta की values मिल जाती है तो solution मिल जाता है. तो अब हमने solution क्या try किया, yt को हमने try किया हुआ है alpha plus beta t. अब equation में देखो क्या पड़ा हुआ है, yt plus 1 भी पड़ा हुआ है, तो इसका मतलब है मुझे वाई टी प्लस वन को भी कैलकुलेट करना पड़ेगा. तो वो हो जाएगा अल्फा प्लस बी टी. अगर टी है तो यहाँ पे टी है, और अगर यहाँ पे टी प्लस वन है तो यहाँ पर क्या आ जाना चाहिए, टी प्लस वन आ जाना चाहिए. तो बेसिकली आपके पास ये आ गया अल्फा प्लस बीटा टी प्लस बीटा, और अगर आप इसमें से कॉन्स्टेंट ट्राई कंबाइन करोगे तो अल्फा प्लस बीटा इकट्ठे हो गए प्लस बीटा टी एक तरफ हो गया. ठीक हो गया. अब इसके अंदर प्लग इन करेंगे ये वैल्यूज, कौन कौन सी वाली, एक ये वाली और एक ये वाई टी प्लस वन की वैल्यू जो हमने अभी कैलकुलेट की है. तो क्या आएगा, तो ये आएगा जी, इधर में मैं करती हूँ, वाई टी प्लस वन माइनस 1/2 वाई टी इज इक्वल टू टी प्लस 3. सो वाई टी प्लस वन की वैल्यू जो है वो हमने ये कैलकुलेट की हुई थी, ये नीचे पड़ी हुई है राइट, इसको मैं यहाँ पे डालूंगी. तो ये आ जाएगी अल्फा प्लस बीटा ब्रैकेट प्लस बीटा टी दिस ब्रैकेट क्लोज एंड माइनस 1/2 वाई टी की वैल्यू क्या थी, अल्फा प्लस बीटा टी एंड दिस इक्वल्स टू टी प्लस 3 राइट. अब हमने क्या करना है, वी जस्ट हैव टू सिंप्लीफाई दिस इक्वेशन इन सच अ वे के ऑल टी टर्म्स टुगेदर एंड ऑल कॉन्स्टेंट टर्म्स टुगेदर, जस्ट ओपन द ब्रैकेट्स एंड डू इट. तो वी हैव लाइक अल्फा प्लस बीटा प्लस बीटा टी यहाँ से, फिर माइनस 1/2 अल्फा माइनस बीटा बाई 2 टी एंड दैट होल इज इक्वल टू टी प्लस 3. अब टी टी की कौन सी टर्म्स है, एक ये पड़ी हुई है और एक ये पड़ी हुई है, तो और कांस्टेंट कौन सी है, ये वाली है और एक ये वाली है. तो कांस्टेंट अगर हम पहले, क्योंकि यहाँ पे टी पड़ा हुआ है ना, तो हम पहले टी इकट्ठा करेंगे. सो दैट इज लाइक बीटा टी, लेट मी पुट अ लाइन हियर ताकि आप कंफ्यूज ना, बीटा टी माइनस बीटा बाय 2 इनटू टी, दिस इज कंबाइन इन वन ब्रैकेट, प्लस दूसरा क्या होगा, अल्फा प्लस बीटा माइनस हाफ, लाइक हाफ था ना, हाफ अल्फा, तो अल्फा बाय 2 भी लिख सकते हैं ना इसको, अल्फा बाय 2 एंड दिस होल इज इक्वल टू टी प्लस 3. इसको जरा सिंप्लीफाई कर लें तो क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पे कर रही हूँ, टी इज आउट एंड बीटा इज आउट, है ना, बीटा और टी को आउट कर दे,
तो यहाँ से रह गया 1 और यहाँ से रह गया 1/2, और यहाँ से क्या हो रहा है, यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा, अल्फा और अल्फा माइनस अल्फा बाई टू जो है ना, इट विल बी लेफ्ट एज अल्फा बाई टू, करेक्ट, इनको सब्ट्रैक्ट कर लेना, प्लस बीटा इज इक्वल टू टी प्लस 3. सो नाउ व्हाट डू वी हैव, वी हैव बीटा, और ये 1 माइनस 1 बाई टू क्या आ जाएगा, 1 बाई टू, तो वो बीटा बाई टू हो जाएगा, और यहाँ से टी प्लस, यहाँ से क्या हुआ, अल्फा बाई टू प्लस बीटा, ये आ गया, और इस साइड में अगेन ये रह गया. अब क्या हुआ कि द इक्वेशन इज एक्चुअली अरेंज इन टू द फॉर्मेट विच वॉज रिक्वायर्ड. आई वॉन्टेड द एक्सप्रेशन टू बी अरेंज इन सच अ वे दैट टी टर्म्स आर इन वन साइड एंड कॉन्स्टेंट टर्म्स आर वन साइड. नाउ वट विल डू इन ऑर्डर टू फाइंड अल्फा बीटा, वी विल कम्पेयर द कोएफिशिएंट. एंड वट इज द लॉजिक, द लॉजिक इज इफ टू साइड ऑफ द टू इक्वेशन आर सेम, इफ देर इज इक्वालिटी बिटवीन द टू इक्वेशन, देन यू नो इफ दिस साइड हैज टी, सो दिस साइड हैज टी, so t and d are common, so equality requires that the two sides will be equal if and only if this coefficient and the coefficient over here has to be the same. तो इक्वालिटी अगर उस इक्वेशन की उस वक्त होगी जब t का coefficient बराबर हो जाए और constant constant से बराबर हो जाए, तो इसका मतलब है कि ये पूरी इक्वेशन इस पूरी इक्वेशन के बराबर हो जाएगी. तो ये वी विल टेक बेनिफिट ऑफ दिस कंडीशन एंड वी विल से ओके, फ्रॉम देयर वी कैन गेट कि बीटा बाई टू एक्चुअली किसके बराबर है, 1 के बराबर, और अल्फा बाय टू प्लस बीटा किसके बराबर है, 3 के बराबर. ये जो दो इक्वेशन है ये दो अननोन को सॉल्व कर देंगे, क्योंकि मैथ्स का रूल है दो अननोन हो तो दो हमें इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है. तो हमारे पास यहाँ से तो सीधा सीधा बीटा की वैल्यू 2 आ रही है, और अगर हम बीटा की वैल्यू यहाँ पे प्लग इन करते हैं तो अल्फा बाय टू प्लस 2 इज इक्वल टू 3, एंड अल्फा बाय टू इज इक्वल टू 3 माइनस 2, तो अल्फा बाय टू इज इक्वल टू 1 और अल्फा इज इक्वल टू 2, ये दूसरी वैल्यू आ गई. तो हमारे पास हमने पर्टिकुलर सॉल्यूशन क्या था, y t p इज इक्वल्स टू अल्फा प्लस बीटा t, तो सॉल्यूशन क्या आया, 2 प्लस 2 t, ये हमारा पर्टिकुलर सॉल्यूशन आ गया. व्हाट आई हैव डन, आई जस्ट इंसर्टेड द वैल्यूज ऑफ अल्फा बीटा, सो लेट्स कंबाइन दिस सॉल्यूशन विद द अदर सॉल्यूशन, कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन, y t g was equals to a into ytc plus ytp, and a हमें अभी पता नहीं है, ytc हमने पहले वर्कआउट कर लिया था, और वो हमारा आया था, क्या आया था, 1/2t, 1/2t plus, और ytp क्या आ गया, वो आया जी 2 plus 2t, राइट. अब इसको करना है डेफिनेटाइज, तो हमें चाहिए इंफॉर्मेशन, और इंफॉर्मेशन क्या दी हुई है कि t स्टार एंड y स्टार इज इक्वल्स टू 0 and 3. तो अब पुट करें y एट 0 इज इक्वल्स टू a माइनस 1/2 power 0 प्लस 2 plus 2 into 0, समझ आए. सो ये y एट 0 क्या है, 3 है, यहाँ पे आ गया 3, यहाँ पे आ गया a, यहाँ पे आ गया 1, और यहाँ पर क्या आएगा, 2, करेक्ट, 2 plus 2 0 2 आ जाएगा. तो a की वैल्यू क्या नजर आ रहा है, दिस इम्प्लाइज a की वैल्यू नथिंग बट 1, 3 माइनस 2 कर देना 1 आ जाएगी. तो इसका मतलब है ये आपने डेफिनेटाइज कर लिया. अब जरा इंसर्ट करें इस डेफिनेटाइज वैल्यू को, तो आपका जनरल सोल्यूशन आता है, a की जगह पे 1 आएगा, तो डोंट नीड टू mention a, is just 1/2 power t plus 2 plus 2 t, ये आपका complete solution है. अब इसे graph पे कैसे present करना है, so graphing जब हम करेंगे तो again मैं यहाँ से एक line ले लेती हूँ, line आ गई, yeah, so we have a line, let's make a graph, yeah, and I have another line like this. And this is t and this is yt, correct? अब आप देखो कि आपका पहले पर्टिकुलर सोल्यूशन क्या है, वो है 2 plus 2t, तो इसका मतलब वो 2 से स्टार्ट हो रहा है और उसकी स्लोप है 2, तो वो कुछ ना ऐसे नजर आएगा. मैं यहाँ पे फिर एक लाइन ले लेती हूँ ताकि सही ग्राफ बने मुझसे, तो ये बेसिकली ऐसे बनेगा. आई होप दैट एवरीबडी अंडरस्टैंड दैट, या सो दिस इज माई पर्टिकुलर सोल्यूशन yt. और जो हमारा कॉम्प्लीमेंट्री सोल्यूशन है वो क्या है, वो स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, जब टाइम 0 होता है तो y की वैल्यू 3 है, ये वैल्यू की वाई की वैल्यू क्या थी, ये 2 थी, कहाँ से पता चला, ये यहाँ से पता चला, और वो स्टार्टिंग कहाँ से है उसकी, 3 से. सो लेट्स सी ये 3 है,
उसके बाद क्या हो रहा है, क्योंकि ये वैल्यू बता रही है कि मोनोटोनिक कन्वर्जेंस है, तो 3 से स्टार्ट होके वो कन्वर्ज करेगा अपनी पर्टिकुलर वैल्यू पे। तो विद द पैसेज ऑफ टाइम, देखो यहाँ पे टाइम जैसे जैसे आगे जा रहा है, इट विल कम क्लोजर टू पर्टिकुलर वैल्यू, सो समथिंग लाइक दिस, इस तरह से, ठीक है। इसे कहते हैं मोनोटोनिक कन्वर्जेंस। सो नाउ व्हाट आई हैव टोल्ड यू के अगर आपका पॉलिनोमियल हो तो उसका ग्राफ कैसे बनता है, और फिर अगर उसमें टाइम पाथ शो करना हो तो वो कैसे करते हैं। तो वी आर डन विद द पॉलिनोमियल फंक्शन एज वेल। और रिमेंबर गाइज कि अगर वो मैंने आपको बताया हुआ था कि अगर सपोज करो कि आपने ट्राई किया म्यू इज इक्वल्स टू अल्फा प्लस बीटा टी, और किसी वजह से ये सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं कर रहा, सोल्यूशन डजेंट एग्जिस्ट, मतलब वो जीरो आ जाता है या कोई मसला बनता है, ठीक है, ऐसा हो सकता है, तो फिर आप क्या करोगे, फिर आप म्यू ट्राई करोगे अल्फा प्लस बीटा टी इंटू टी, ठीक है, ये वाला सोल्यूशन एग्जिस्ट करेगा फॉर श्योर। तो ये आप खुद कर लीजिएगा अगर आया कभी तो, ठीक है। नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स द थर्ड कंडीशन, थर्ड थिंग, थर्ड केस नंबर 3, जब जी टी जो आपका होता है वो पॉलिनोमियल होता है, जैसे सी डी टी। तो मैं एक न्यूमेरिकल कराऊंगी जिसमें मैं इस केस को डिस्कस करूंगी। ओके जी, नाउ वी आर वर्किंग विद द फंक्शन विच हैज पॉलिनोमियल, सॉरी एक्सपोनेंशियल फंक्शन, एंड द फॉर्म ऑफ द एक्सपोनेंशियल फंक्शन इज 4 पावर t, और ये इनिशियल कंडीशन दी हुई है। इस फंक्शन का कॉम्प्लीमेंट्री सोल्यूशन जो है वो मैंने डायरेक्टली लिख लिया, और जैसे कि आप देख सकते हैं 3 है तो पॉजिटिव है, मोनोटोनिक होगा, ग्रेटर देन 2 है तो इसका मतलब है डाइवर्जेंट होगा, तो दिस इज मोनोटोनिक डाइवर्जेंट। अब हमने ट्राई करना है इसको पर्टिकुलर सोल्यूशन के लिए, और जिस शेप का आपका फंक्शन होता है उसी का हम ट्रायल सोल्यूशन लेते हैं, और विद अननोन कोएफिशिएंट। तो मैं ट्रायल सोल्यूशन कर रही हूँ वाई टी सी, फॉर्म वही रखी 4 पावर t, लेकिन उसके साथ एक अननोन डाल दिए जो कि है सी, और अगर हम इस सी को निकाल लेते हैं तो हमारा सोल्यूशन आ जाएगा। तो अगर वाई टी हमारे पास, अब देखो वाई टी हमारे पास सी 4 की पावर t है, तो वाई टी माइनस 1 क्या आएगा, सी इंटू 4 की पावर t, और t की जगह क्या आ जाएगा माइनस 1। क्यों मैं ले रही हूँ, क्योंकि इक्वेशन में वाई टी माइनस 1 पड़ा हुआ है। अब मेरे पास जब ये दो चीजें आ गई, मैं इसको प्लग इन करूंगी इक्वेशन में, इक्वेशन मेरे पास है वाई टी माइनस 3 वाई टी माइनस 1 इज इक्वल टू 4 पावर t, सो सी वाई टी किसके बराबर था, इसके बराबर, सी इंटू 4 पावर t माइनस 3 इंटू सी टाइम्स 4 पावर t माइनस 1 इज इक्वल ब्रैकेट क्लोज इज इक्वल टू 4 पावर t, ठीक है जी। अब आप क्या करोगे, लेट्स ब्रेक ब्रिंग दिस थिंग ऑन द अदर साइड, ये आ जाएगा सी 4 पावर t माइनस 3 सी 4 पावर t माइनस 1 माइनस 4 पावर t। अब आप देखो ये है 4 पावर t, ये है 4 पावर t माइनस 1, एंड ये है 4 पावर t, इनमें से छोटा कौन सा है, 4 पावर t माइनस 1, द स्मॉलेस्ट कम्स आउट एज अ कॉमन। सो अगर हम इस वो देखो ये वाला जो है ना 4 पावर t, इफ यू रियली वॉन्ट टू नो के वट विल बी लेफ्ट आफ्टर इफ यू टेक आउट 3 t-1 फ्रॉम देयर, तो इसका आसान तरीका क्या है कि आप इसको ना t-1+1 कर लो, वाई टी 4t रहेगा ना, लेकिन इससे क्या फायदा होगा कि आपको नजर आ रहा है कि अगर हम इस एक्सप्रेशन में से, या मैं इसको करके दिखा देती हूँ, सी 4 पावर t-1 माइनस 4 t-1+1 = 0, और इसको फिर हम फर्दर सॉल्व करें तो ये आता है जी, आप इसको लिख सकते हो सी 4 पावर t-1 इंटू 4 पावर 1 इंटू, सही है, ये इस तरह आ जाएगा माइनस 3 सी 4 पावर t-1 माइनस 4 पावर t-1 इंटू 4 पावर 1 एंड इट इक्वल्स 0। अब आप देखो हर एक्सप्रेशन में 4 पावर t-1 कॉमन पड़ा हुआ है, तो लेट्स टेक दिस 4 पावर t-1 आउट, तो यहाँ से क्या बच गया, एक 4 बचा और एक सी, तो हम इसको लिखेंगे 4c। यहाँ से क्या बचा, सिर्फ 3c बचा, क्योंकि बाकी चीजें जो है वो बाहर थी 3c, और यहाँ से 4 पावर t-1 इज आउट, तो सिर्फ 4 बचा माइनस 4, ठीक है, एंड इक्वल्स टू 0। अब आप देखो इसको सॉल्व करो 4 पावर t-1, और ये 4c-3c इज c, c-4 इज इक्वल टू 0। अब आप देखो द प्रोडक्ट इज 0, तो इसका मतलब है इधर दिस पार्ट इज 0 और दैट पार्ट इज 0। नाउ दिस पार्ट इज एन एक्सपोनेंशियल फंक्शन, और आपको पता है एक्सपोनेंशियल फंक्शन 0 होता ही नहीं है, वो सिर्फ इन्फिनिटी पे जाके 0 होता है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि 4 पावर t-1 इज नॉट इक्वल टू 0, ये हो नहीं सकता। तो इसका मतलब दिस इम्प्लाइज कि c-4 ही 0 होगा, तभी तो ये प्रोडक्ट 0 हो रहा है। सो इसका क्या मतलब है, c की वैल्यू निकल गई 4,
अब आप देखो आपका ट्रायल सॉल्यूशन क्या था, आपका ट्रायल सॉल्यूशन था y t p इज इक्वल्स टू c 4 पावर t, और सॉल्यूशन क्या था कि आप c निकाल लो। आपने c निकाल लिया तो बेसिकली आपने पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकाल लिया 4 निकाला, 4 इंटू 4 की पावर t, और आप इसको देखो कंबाइन भी कर सकते हो क्योंकि 4 की पावर 1 और 4 की पावर t, इसका मतलब हो जाएगा 4 की पावर t प्लस 1। तो ये एक बड़ी नाइस एंड सोफिस्टिकेटेड सी आपके पास एक्सप्रेशन आ गई है पर्टिकुलर सॉल्यूशन के लिए। अब आप उसका जनरल सॉल्यूशन लिखो, y t जनरल इज इक्वल्स टू y t c प्लस y t p, और y t c हमने शुरू में कैलकुलेट कर लिया था, वो था a इंटू 3 की पावर t, और ये हमने निकाल लिया 4 की पावर t प्लस 1। ठीक हो गया। अब हमारा जो इनिशियल कंडीशन दी हुई थी ना वो दी थी 0 0, तो इसका मतलब है y एट 0 इज इक्वल टू a इंटू 3 की पावर 0 प्लस 4 इंटू 0 प्लस 1। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा y की 0 0 पे 0 0 था, तो ये 0 आ गया, ये a आ गया, और यहाँ पे 4 की पावर 1 4 रह गया, तो a की वैल्यू क्या नजर आ गई -4। अब आपका जनरल सॉल्यूशन कम्प्लीटली डेफिनेटाइज्ड है और कम्प्लीट है। सो दिस इज a की वैल्यू -4, t 3 की पावर t प्लस 4 की पावर t प्लस 1। अब हम इसका ग्राफिंग करते हैं कि ये नजर कैसे आता है, हाउ डू वी प्रेजेंट इट। यू कैन सी दिस इज मोनोटोनिकली डाइवर्जेंट, पहली बात, और दूसरी बात क्या कि इसमें जो है आपको ग्राफिंग करनी है तो यू विल हैव टू हैव इक्वेशन। सो हियर वी गो, सो वी हैव सॉल्यूशन राइट इन फ्रंट ऑफ अस, टी एंड वाई टी, ठीक है, टी एंड वाई टी। अब आप देखो कि ये आपका पर्टिकुलर सॉल्यूशन तो टाइम पाथ कॉम्प्लीमेंट्री तो प्राइम पाथ है, और ये आपका इक्विलिब्रियम है। तो 4 की पावर t प्लस 1, अगर आपका ये फंक्शन हो, आप t को 0 पुट करो तो क्या होगी y की वैल्यू, t यहाँ पे 0 तो 4 आ जाएगी। इसका मतलब इसका स्टार्ट, अगर ये है 2 और ये है 4, तो इसका ये स्टार्टिंग पॉइंट है। वैसे भी t ये आपका जो है पर्टिकुलर सॉल्यूशन का स्टार्टिंग पॉइंट है। तो सो वी हैव दिस स्टार्टिंग पॉइंट, सो दिस इज इक्विलिब्रियम, एंड दिस इक्विलिब्रियम हैज एक्सपोनेंशियल शेप। तो एक्सपोनेंशियल फंक्शन आपको पता है कैसे नजर आता है, वो ऐसे नजर आता है। तो ये आपका वाई टी पी है, ये वो आपकी इक्विलिब्रियम पाथ है। इसमें अब कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन जो कि मोनोटोनिक डाइवर्जेंट है, और मोनोटोनिक का मतलब है वो जीरो पे जीरो वैल्यू थी ना, रिमेंबर ये हमारे पास इन्फॉर्मेशन थी, तो इसका मतलब है यहाँ से स्टार्ट होगा, और जब जैसे जैसे टाइम इंक्रीज करेगा ये मोनोटोनिकली डाइवर्ज करेगा। सो बेसिकली इसका पाथ कैसा होगा, ये वाई टी सी का पाथ, ये मोनोटोनिक और डाइवर्जेंट है। सो दैट इज ऑल फ्रॉम दिस एक्सपोनेंशियल फंक्शन। ओके, नाउ स्टार्ट विद द थर्ड फॉर्म, द ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, व्हेन जी टी इज अ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। सो लेट्स हैव अ न्यूमेरिकल, वी हैव अ न्यूमेरिकल वाई टी प्लस 1 प्लस अंडर द रूट 2 बाई 2 वाई टी is equals to cos of pi by 4 t. So this side is a polynomial function. The standard form of polynomial function जो होती है, standard form. Standard क्या होती है? Alpha cos of t theta plus beta sin of t theta. ठीक है, alpha cos और sin दोनों के expressions होते हैं। t जो होता है वो time period है क्योंकि dynamic equation, और theta उसका angle है, और अल्फा बीटा कोफिशिएंट्स है जो कि अननोन है, और इन्हीं को अगर हम फाइंड आउट कर लेते हैं तो हमें सोल्यूशन मिल जाता है। तो अब हमारा कॉम्प्लीमेंट्री सोल्यूशन पे तो मैं टाइम नहीं लगाऊंगी, वाई टी सी जो है वो आएगा हमारा ए, और यहाँ पे आ जाएगा बी, आ जाएगा इसमें आता है हमारा सोल्यूशन होता है ए माइनस बी होता है, तो माइनस और अंडर रूट 2 by 2 power t, और यू नो कि a into minus under root 2 by 2 का मतलब है 1 by under the root 2 की power t, तो क्योंकि ये negative है, b की value जो है minus b की value जो है वो negative है, ये जो चीज़ है ये negative है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि oscillation है, और क्योंकि ये less than 1 है इसका मतलब है कि ये convergent है, तो ये oscillatory convergent है। ठीक हो गया, ये तो clear हो गया।
ये हमारा क्या चीज है, ये कॉम्प्लीमेंट्री सोल्यूशन है, ठीक हो गया। अब हम आते हैं पर्टिकुलर सोल्यूशन पे। अच्छा, अब पर्टिकुलर सोल्यूशन इसमें थोड़ा सा वियर्ड है, वो ये कि आपका जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन आपके सामने ये है, ठीक है, आपका क्वेश्चन जो है वो ये है, राइट। अब इसमें देखो सिर्फ कॉस पड़ा हुआ है, लेकिन क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्म जो होती है वो पॉलिनोमियल की, वो ये है, सॉरी ट्रिग्नोमेट्रिक की, तो जो हमारा ट्रायल सोल्यूशन होता है वो उसके अकॉर्डिंग होता है, राइट। तो हमारा ट्रायल सोल्यूशन क्या होगा, इसमें ट्रायल सोल्यूशन हमारा होगा वाई टी पी इज इक्वल टू क्या, कोई अननोन ट्राई करेंगे, अल्फा कॉस ऑफ पाई बाय फोर टी प्लस बीटा साइन पाई बाय फोर टी, यानी इसमें साइन नहीं भी है तो भी हमने साइन को इसमें रखना है, ठीक है। तो चलो इसको प्रोसीड करते हैं। सो लेट मी टेक दिस, नीचे, यस, नाउ आई हैव दिस इक्वेशन राइट हियर। तो अब हम करते हैं ट्राई, लाइक तो अब की वाई टी है इज इक्वल टू अल्फा कॉस पाई टी बाई फोर प्लस बीटा साइन पाई टी बाई फोर। दिमाग में क्या रखना है कि यू नीड टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ अल्फा एंड बीटा, वंस यू डन यू आर डन द कॉम्प्ली पर्टिकुलर सोल्यूशन इज डन। अच्छा, अब देखो इक्वेशन कंटेन्स टी प्लस वन ऑल्सो, सो इसका मतलब है मुझे टी प्लस वन भी लेना पड़ेगा, विच इज अल्फा कॉस पाई बाई फोर टी प्लस वन, राइट। टी की जगह टी प्लस वन हो जाएगा ना, प्लस बीटा साइन पाई बाई फोर टी प्लस वन। तो अब आप देखो इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, अल्फा कॉस पाई बाई फोर को मल्टीप्लाई करो तो ये आ जाएगा पाई फोर बाई फोर टी प्लस पाई बाई फोर, ऐसे ही हुआ। तो ये एंगल के साथ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, इसको बाहर नहीं निकाल लेना कि ये कॉस से बाहर आ गया, ऐसा नहीं हो सकता। सो पाई बाई फोर टी प्लस पाई बाई फोर। अब आप देखो आपको वो फार्मूलाज आने चाहिए, डू यू रिमेंबर द फार्मूलाज ट्रिग्नोमेट्री से, कौन कौन से, कॉस ऑफ अल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू कॉस ऑफ अल्फा कॉस ऑफ बीटा सॉरी माइनस साइन ऑफ अल्फा साइन ऑफ बीटा, और अगर यहाँ माइनस हो तो यहाँ प्लस हो जाता है। इसी तरह से दूसरा फार्मूला क्या आना चाहिए, साइन ऑफ अल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू साइन अल्फा कॉस बीटा, ठीक है, और अगर यहाँ प्लस हो तो यहाँ भी प्लस होता है, कॉस अल्फा साइन बीटा। ये फार्मूले हमने ट्रिग्नोमेट्री में पहले सीखे हुए। अब मैं ये अप्लाई करूंगी क्योंकि देखो यहाँ पे कॉस ऑफ अल्फा प्लस बीटा है और यहाँ पे साइन ऑफ अल्फा प्लस बीटा, तो एक्चुअली कॉस ऑफ, अगर मैं इसको अप्लाई करूंगी, कॉस ऑफ पाई टी बाय फोर प्लस पाई बाय फोर, इसको मैं अगर खोलूंगी तो फार्मूला सेज कॉस ऑफ पाई टी बाय फोर कॉस ऑफ पाई बाय फोर माइनस साइन पाई टी बाय फोर साइन ऑफ पाई बाय फोर, खुल गया। इसी तरह अब साइन ऑफ पाई टी बाय फोर प्लस पाई बाय फोर अगर हम खोलेंगे तो ये आ जाएगा साइन पाई टी बाय फोर कॉस पाई बाय फोर प्लस कॉस पाई टी बाय फोर साइन पाई बाय फोर। ये फॉर्मूले याद करने पड़ेंगे और शायद आपको याद भी होंगे। अब हमें क्या करना है, इसको इंसर्ट करना है, तो ये बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी इक्वेशन बनने वाली है। इंसर्ट करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, और किस तरह से फॉर्मेट करेंगे, इसको इस तरह से करेंगे जी के एक टर्म में सिर्फ कॉस पाई बाय फोर टी आ जाए और दूसरे में साइन पाई बाय फोर टी आ जाए। तो ये देखो कि फिर इसके बाद इसको हम फर्दर सॉल्व भी कर सकते हैं क्योंकि हमें पता है कि कॉस पाई बाय फोर जो होता है वो वन बाय अंडर रूट टू के बराबर होता है और साइन पाई बाय फोर जो है वो वन बाय अंडर रूट टू के बराबर होता है। सिमिलरली ये वाली वैल्यू भी एक न्यूमेरिकल नंबर है और ये वाली वैल्यू भी एक न्यूमेरिकल नंबर है। तो अब हम क्या करेंगे, ये एक्सप्रेशन ओरिजिनल इक्वेशन में डालेंगे और उसको सिंप्लीफाई करेंगे और अरेंज करेंगे और कॉस पाई बाय फोर टी, मतलब आप देखो पूरे एक्सप्रेशन में ये वाली टर्म्स रह जाएंगी, यानी कॉस पाई बाय फोर टी की वाली और ये साइन पाई बाय फोर टी वाली। तो वी विल कलेक्ट ऑल कॉस पाई बाय फोर टी वाली वैल्यूज टुगेदर एंड साइन पाई बाय फोर टी वाली वैल्यूज टुगेदर। सो लेट्स इंसर्ट इन टू द एक्सप्रेशन, ये मेरे पास एक्सप्रेशन पड़ा हुआ है, इसको मैं दोबारा लिखती हूँ यहाँ पे पेस्ट, यस आई गॉट इट। सो लेट्स इंसर्ट, सो वाई टी प्लस वन का मतलब है वाई टी मेरे पास क्या था, ये था ना अल्फा ये, तो वाई टी प्लस वन क्या आया था, वो था जी अल्फा कॉस
पाई टी बाई फोर प्लस पाई बाई फोर प्लस बीटा साइन पाई टी बाई फोर प्लस पाई बाई फोर। ये मैंने किसकी वैल्यू पुट की है, ये मैंने वाई टी प्लस वन की वैल्यू पुट की है, क्योंकि अगर वाई टी ये है तो वाई टी प्लस वन क्या होगा, अल्फा कॉस पाई बाई फोर इंटू टी प्लस वन प्लस बीटा साइन पाई बाई फोर इंटू टी प्लस वन। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे ना, तो ये पाई बाई फोर जब टी प्लस वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या बन जाएगा, कॉस पाई टी बाई फोर प्लस पाई बाई फोर, और ये क्या बन जाएगा, साइन पाई टी बाई फोर प्लस पाई बाई फोर। तो बेसिकली वो ये एक्सप्रेशन आ जाएंगे, राइट। तो मैंने अभी इसको यहाँ पे सिर्फ लिखा है इस इक्वेशन के अंदर, और अभी मैं सॉल्व करके भी लिखूंगी। अब दूसरा एक्सप्रेशन क्या है, एक तो हमने इंसर्ट कर दिया, दूसरा है अंडर रूट टू बाई टू, और यहाँ पे वाई टी है, और वाई टी की वैल्यू क्या लिखी हुई है, वो तो सादी यही है। तो लिखूंगी अल्फा कॉस पाई टी बाई फोर प्लस बीटा साइन पाई टी बाई फोर एंड दैट साइड इज इक्वल्स टू कॉस पाई टी बाई फोर, ठीक है। तो ये आ गया, ये अब मैंने यहाँ पे सेपरेट आउट कर दिया, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, सिंप्लीफाई हमने ऑलरेडी ऊपर कर लिया है, अब सिर्फ इसको सिंप्लीफाई करना है, वैल्यूज इंसर्ट करनी है और अरेंज करना है। तो देखो ये वाला जो एक्सप्रेशन है ना, ये वाला सारा का सारा, ये वाला इसके ये दो पार्ट से मैंने सॉल्व किया हुआ है। तो इसको मैं पहले, अगर मैं इसकी वैल्यूज पुट कर लूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हो कि ये जो वैल्यू है ये 1 बाई अंडर रूट 2 के बराबर है, और ये वाली भी 1 बाई अंडर रूट 2 के बराबर है। तो दैट विल कम आउट एंड व्हाट वी विल बी लेफ्ट विद 1 बाई 2 अंडर द रूट इनटू, यहाँ पे क्या रह जाएगा, कॉस पाई टी बाई फोर, और यहां से क्या रह जाएगा, माइनस माइनस साइन पाई टी बाई फोर। तो ये वाला एक्सप्रेशन जो है किसको रिप्लेस कर देगा, इसको एक्सप्रेस कर देगा। इसी तरह से अगर मैं इधर पे वैल्यूज पुट कर दूं तो ये क्या बन जाएगा, 1 बाई अंडर रूट 2 बाहर आ जाएगा, और यहां से क्या बचेगा, साइन पाई टी बाई फोर प्लस साइन पाई टी बाई फोर प्लस कॉस पाई टी बाई फोर। तो मैं ये दोनों वैल्यूज इधर पे उठा के इंसर्ट करूंगी, तो ये आ जाएगा जी अल्फा इंटू, ये अल्फा तो पड़ा हुआ है ना, अल्फा इंटू 1 बाई अंडर रूट 2 को हम इसके नीचे लिख सकते हैं अंडर रूट 2, और यहाँ पे आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर कॉस पाई टी बाई फोर माइनस साइन पाई टी बाई फोर ब्रैकेट क्लोज प्लस ये वाला बीटा इंटू बीटा 1 बाई 2 वो कॉमन था तो वो अंडर रूट 2 में यहाँ लिख सकती हूँ, और यहाँ पे क्या आ रहा है, उसका एक्सप्रेशन क्या बन रहा था, साइन पाई टी बाई फोर प्लस कॉस पाई टी बाई फोर पाई टी बाई फोर ब्रैकेट क्लोज, और उसके बाद फिर हम ये वाली वैल्यू जब पुट करेंगे तो ऑलरेडी हमने पुट की हुई है, प्लस इसको 1 बाई अंडर रूट 2 कर देती हूँ, किसको, इसको, और यहाँ से जो है आपके पास वो ऑलरेडी ये वाला पूरा एक्सप्रेशन जो है वो यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, और इस साइड पर कॉस पाई टी बाई फोर है। अब देखो ये बहुत लंबा सा कॉम्प्लिकेटेड सा हो गया, लेकिन अगर आप इसको गौर करो तो इतना कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं है। इसके अंदर क्या पड़ा हुआ है, इसमें कॉस पाई टी बाई फोर पड़ा हुआ है, और कहाँ पड़ा हुआ है, ये पड़ा हुआ है, और यहाँ पे पड़ा हुआ है साइन पाई टी बाई फोर, और ये पड़ा हुआ है साइन पाई टी बाई फोर, ठीक हो गया। और इसके अंदर भी कॉस पाई टी बाई फोर साइन, तो बेसिकली आप क्या करोगे, जितनी भी कॉस पाई टी बाई फोर जो वैल्यूज है ना उनको कंबाइन करोगे, एंड बी केयरफुल कि वो कोफिशिएंट उसके साथ निकले। जैसे अब ये बनेगा 1 अल्फा बाई अंडर रूट 2 कॉस पाई टी बाई फोर, तो ये ना हो कि इसको भूल जाओ, और इसी तरह से साइन पाई टी बाई फोर की सारी वैल्यूज को इकट्ठा करोगे, जब वो कॉमन आ जाएगा, मतलब यू विल कंबाइन द टर्म्स टुगेदर एंड टेक कॉस पाई टी बाई फोर को आउट, कॉमन ले लोगे, एंड देन इसी तरह से दूसरे एक्सप्रेशन भी ऐसी करोगे, तो हमारे पास जो एक्सप्रेशन बनेगा सिंप्लीफाई करने के बाद वो बनेगा, वो मैं आपके सामने लिख देती हूँ। तो ये मैंने एक्सप्रेशन लिख दिया, सारी कॉमनैलिटीज करके सिंप्लीफिकेशन करके ये आएगा, ये कोफिशिएंट आ रहा है ये वाला, ठीक है, और ये कॉस पाई बाई टी बाई फोर है, और ये दूसरा कोफिशिएंट है। अब देखें कि ये वाला एक्सप्रेशन जो है इसके बराबर होना चाहिए, राइट। अब ये वाला एक्सप्रेशन किसके बराबर होना चाहिए, यहाँ पर तो है ही नहीं कॉस साइन पाई टी बाई फोर, तो आप इसको ज्यूम करोगे जीरो इंटू साइन पाई टी बाई फोर। अब हमारे पास ये अपियर हो गया ना, अब हम किस तरह करेंगे, हम कहेंगे टू अल्फा ओवर अंडर रूट अंडर द रूट टू प्लस बीटा ओवर अंडर द रूट टू, ये जो कोफिशिएंट है, ये कोफिशिएंट इसके कोफिशिएंट के बराबर होगा, इधर कोफिशिएंट क्या है 1, तो ये सारा का सारा किसके बराबर बन जाएगा 1, एंड ये वाला जो कोफिशिएंट है 2 बीटा ओवर अंडर द रूट टू माइनस अल्फा बाई अंडर द रूट टू,
ये बन जाएगा जी 0 के बराबर। ठीक है, अब आपके पास दो इक्वेशंस आ गई हैं और दो अननोन आपने सॉल्व करने, तो यहाँ से आप इसके इक्वेशंस के अननोन सॉल्व कर लोगे। तो यहाँ से ये जो इक्वेशन है ये आ जाएगी 2α + β = √2, और ये आ जाएगी 2β - α = √2। तो आप इसको मतलब कर लो, इसको 2 से मल्टीप्लाई कर लो, तो ये आ जाएगा -2α + 4β = 2√2। और इसको उठा के इधर लिख लो, ये आ जाएगा -2α + 4β = 2√2। ऐड कर दोबारा तो ये कट जाता है, यहाँ से आ जाएगा 5β = यहाँ पे देखो √2 कॉमन है, यहाँ पे कोफिशिएंट 1 है, यहाँ पे 2 है, तो ये आ जाएगा 3√2। ठीक है जी, और यहाँ से बीटा की वैल्यू आ जाएगी 3√2/5, और अल्फा भी हम इस तरह सॉल्व कर लेंगे, और अल्फा की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 2√2/5। अब हमारे पास सोल्यूशन आ गया, सोल्यूशन पर्टिकुलर सोल्यूशन था हमारा अल्फा टाइम्स कॉस पाई टी बाई फोर प्लस बीटा टाइम्स साइन पाई टी बाई फोर, एंड अल्फा जो है हमारे पास आया है, यहाँ पे अल्फा लिखेंगे 2√2/5 कॉस पाई टी बाई फोर, और बीटा की वैल्यू आई 3√2/5 साइन पाई टी बाई फोर। तो ये आपका पर्टिकुलर सोल्यूशन जो है ये आपका डन हो गया है, और पर्टिकुलर सोल्यूशन इटसेल्फ जो है उसमें ना कॉस और साइन के फंक्शन है, तो आपको पता है कि साइन और कॉस के फंक्शन का जो टाइम पास होता है वो ऑटोमेटिकली ऑसिलेटरी होता है। तो इसमें जो है इसका जो पर्टिकुलर सोल्यूशन होता है वो इसका इक्विलिब्रियम होता है ना, तो लेट्स सी अगर मैं इसको एक जनरल सा फंक्शन बनाऊंगी तो आपका पर्टिकुलर सोल्यूशन स्ट्रेट लाइन नहीं है, पॉलीनोमियल नहीं है, एक्सपोनेंशियल नहीं है, ना ये है, ना ये है, और ना ही ये है, बल्कि ये एक्चुअली में क्या है, टी और वाई टी, ये एक्चुअली में कुछ ऐसे ऐसे करके, क्योंकि साइन कॉस फंक्शन होते ही ऑसिलेटरी है। और जो आपका पर्टिकुलर सोल्यूशन था, कॉम्प्लीमेंट्री सोल्यूशन था, वो क्या बता रहा था कि जो आपका सोल्यूशन है वो ऑसिलेटरी कन्वर्जेंट है। तो इसका मतलब है कि जो भी आपका इनिशियल पॉइंट होगा, लेट्स से वो यहाँ पर आता है, तो उसके बाद ऑसिलेशन तो आएगी लेकिन कन्वर्जेंट होगी, तो इसी के अराउंड ऑसिलेशन में जाएगा लेकिन कन्वर्जेंट होगा, ये आपका कॉम्प्लीमेंट्री है वाई टी सी, और ये है वाई टी। ऑलराइट, वी आर डन विद दिस lecture where I wanted to introduce you with the particular solution formats based upon DT function. We have discussed the constant, the polynomial, the exponential and the trigonometric function. You may need some practice and I'll provide you some questions and go for it. Thank you.